दोस्तों नमस्कार, मैं डॉक्टर विनोद कौर दिनकर, कल्याण होम्यो क्लिनिक जहानाबाद। दोस्तों आज वीडियो का विषय हिचकी, हिकअप। हिकअप एक रिफ्लेक्टिव एक्शन है। हमारे एब्डोमेन और थोरैसिक केज दोनों को सेपरेट करने वाला, अलग करने वाला एक डायफ्राम होता है, जिसमें अचानक कंट्रैक्ट स्पाज्म होने के कारण जो हमारे स्टोमक का हवा है जो ऊपर की ओर चढ़ता है और वोकल कॉर्ड पर एक प्रेशर देता है, जिससे एक साउंड होता है। दोस्तों इसका कई कारण है, जैसे मेंटल, इमोशन, स्ट्रेस या मेनिंजाइटिस, जिसके कारण जो न्यूमोगैस्ट्रिक नर्व है इरिटेट होता है, जिसके कारण हिचकी आती है। इसके अलावा डायबिटीज, किडनी फेल्योर, हार्ट की प्रॉब्लम, गैस की प्रॉब्लम, इन सारे बीमारियों के कारण भी हिचकी होती है। इसके अलावा अत्यधिक शराब पीना या तीखा मसालेदार भोजन, इन कारणों से भी न्यूमोगैस्ट्रिक नर्व इरिटेट होकर के डायफ्राम में कंट्रैक्ट करता है, जिसके कारण हिचकी होती है। दोस्तों अब हिचकी का कुछ खास होम्योपैथ दवा को बताने जा रहा हूँ। हिचकी का सबसे पहला दवा नक्सवॉम। नक्सवॉम 30 नंबर का सेवन करेंगे। यदि पेट की खराबी, अपच के कारण हिचकी होती है, हिचकी के साथ मितली या उल्टी भी हो सकता है, या गर्म पेय पदार्थ पीने के बाद हिचकी होता है, या शराबियों में शराब पीने के बाद हिचकी शुरू होता है, तो नक्सवॉम 30 नंबर 2-2 बूंद करके 3 बार सेवन करेंगे तो हिचकी ठीक हो जाएगा। यदि हिचकी एक्यूट है और उग्र है, तेज है, तो नक्सवॉम 30 नंबर 1-1 घंटा पर रिपीट करेंगे। अगली दवा इग्नेशिया। इग्नेशिया 30 नंबर का सेवन करेंगे। यदि मेंटल इमोशन, चिंता, तनाव या दुखद समाचार सुनने के बाद हिचकी होने लगता है, या तंबाकू सेवन करने के बाद हिचकी होने लगता है, या खाने पीने के बाद हिचकी होने लगे, तो इग्नेशिया 30 नंबर 2-2 बूंद करके 3 बार सेवन करेंगे तो हिचकी ठीक हो जाएगा। अगली दवा है रटानिया। रटानिया 30 नंबर का सेवन करेंगे। यदि खाना खाने के तुरंत बाद हिचकी शुरू हो और साथ ही पेट में तेज दर्द हो और पेट गैस से भर जाए, तो रटानिया 30 नंबर 2-2 बूंद करके 3 बार सुबह, दोपहर, शाम सेवन करेंगे तो हिचकी ठीक हो जाएगा। अगली दवा है अमोनियम मिरिटिकम। अमोनियम मिरिटिकम 30 नंबर का सेवन करेंगे। यदि हिचकी के साथ दाएं कंधे या दाएं बांह में चूहन की तरह दर्द हो और खाने के बाद भी पेट में ऐसा महसूस हो कि पेट खाली है, भूखा है, यानी लगातार पेट में खालीपन महसूस होते ही रहे और हिचकी हो, तो अमोनियम म्यूरिटिकम 30 नंबर 2-2 बूंद करके 3 बार सेवन करेंगे तो हिचकी ठीक हो जाएगा। अगली दवा है कॉकुलस। कॉकुलस इंडिका 30 नंबर का सेवन करेंगे। यदि हिचकी के साथ जम्भाई हो, जम्भाई मिले और हिचकी भी हो, तो कॉकुलस 30 नंबर 2-2 बूंद करके 3 बार सेवन करेंगे तो हिचकी ठीक हो जाएगा। अगली दवा है हाइओसिमस। हाइओसिमस यदि पेट में किसी तरह के ऑपरेशन के बाद हिचकी शुरू हुआ है, या दूध पीने वाले बच्चों में हिचकी होता है, दूध पीने के बाद हिचकी होता है, तो हाइओसिमस 30 नंबर 2-2 बूंद करके 3 बार सेवन करेंगे, हिचकी ठीक हो जाएगा। अगली दवा है रैनक्यूलस बी। रैनक्यूलस बी 30 नंबर का सेवन करेंगे। खास करके जो लोग शराबी हैं, शराबी लोगों को यदि हिचकी होता है और उसके साथ ही कन्वल्सन होता है और हिचकी के साथ साथ ढकार आता है, तो रैनक्यूलस बी 30 नंबर 2-2 बूंद करके 3 बार सेवन करेंगे तो हिचकी ठीक हो जाएगा। अगली दवा है साइक्लामिन। खास करके महिलाओं में गर्भावस्था के समय हिचकी होता है
और मुंह में नमकीन स्वाद बना रहता है तो साइक्लामेइन 30 नंबर 2-2 बंद करके 3 बार सेवन करेंगे तो हिचकी ठीक हो जाएगा। अगली दवा है कैमोमिला। कैमोमिला 30 नंबर का सेवन करेंगे। खास करके छोटे बच्चों में यदि हिचकी की बीमारी है तो कैमोमिला 30 नंबर 2-2 बंद करके 3 बार सेवन करेंगे तो हिचकी ठीक हो जाएगा। अगली दवा है वेरेट्रम अल्बम। वेरेट्रम अल्बम यदि गर्म पेय पदार्थ के बाद हिचकी होता है या हिचकी के साथ डायरिया वॉमिटिंग की शिकायत रहती है तो वेरेट्रम अल्बम 30 नंबर 2-2 बंद करके 3 बार सेवन करेंगे हिचकी ठीक हो जाएगा। अगली दवा है टिक्रियम। यदि पीठ दर्द के साथ हिचकी होता है या महिलाओं में जब अपने बच्चों को दूध पिलाती है उस समय हिचकी होता है तो टिक्रियम 30 नंबर 2-2 बंद करके 3 बार सेवन करेंगे तो हिचकी ठीक हो जाएगा। अगली दवा है मैगफास। मैगफास 6x सेवन करेंगे। यह हिचकी का एक कॉमन दवा है क्योंकि हिचकी डायफ्राम के स्पाज्म के कारण होता है और मैगफास एक स्पाज्म का स्पेसिफिक दवा है तो किसी भी तरह की हिचकी में मैगफास 6x चरचर गोली करके 4 बार देंगे तो हिचकी बहुत जल्द आराम होगा। अगली दवा है जिनसेंग क्यू। जिनसेंग क्यू यह हिचकी का एक कॉमन दवा है। यह पेटेंट दवा की तरह इसका यूज होता है चाहे जिस तरह का भी सिम्टम हो। अभी हमने जो भी दवा बताएं उन दवाओं को सिम्टम मिला करके सेवन करेंगे। उसके साथ जिनसेंग क्यू आधे कप पानी में 10-10 बूंद दवा 3 बार सुबह दोपहर शाम सेवन करेंगे तो पुराना से पुराना जो हिचकी है वह ठीक हो जाएगा। तो दोस्तों अब इस वीडियो के अंत में आपसे एक आग्रह है कि यदि अभी तक इस चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दें ताकि जो भी मैं वीडियो बनाऊं उसका नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। इसके साथ ही इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए।